Hello everyone, welcome back to SSC Mathon RRB NTPC Group D के लिए यही क्वेश्चन. If a boat does goes 100 km downstream in 10 hours, 75 km upstream in 15 hours, then the speed of the current. अब बोट का स्पीड हम लोग पकड़ लेते हैं x किलोमीटर पर आवर एंड स्ट्रीम का स्पीड हम लोग पकड़ लेते हैं y किलोमीटर पर आवर. अब बोट गोज कितना 100 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम इन 10 आवर्स, मतलब डाउन स्ट्रीम स्पीड क्या हो जाएगा सर 100/10, मतलब डिस्टेंस बाई टाइम. तो ये क्या हो जा रहा है आपका 10 किलोमीटर पर आवर, ये डाउन स्ट्रीम स्पीड है. अब अपस्ट्रीम स्पीड क्या है सर अपस्ट्रीम स्पीड है 75 किलोमीटर जाता है 15 घंटे में, तो 15 5 75, दैट इज इक्वल टू 5 किलोमीटर पर आवर. अब डाउन स्ट्रीम स्पीड मतलब x प्लस वाई दिया हुआ है 10, x माइनस वाई दिया हुआ है आपका 5. क्या मांगा है सर, देन द स्पीड ऑफ द स्ट्रीम मतलब इसको माइनस करेंगे, 2 से डिवाइड करेंगे. क्यों? क्योंकि यहाँ पे 2y आ जा रहा है माइनस करने से 5, तो y इक्वल्स टू 2.5 किलोमीटर पर आवर. ऑप्शन नंबर 2 इज द करेक्ट आंसर. ओके सर, थैंक यू, बाय बाय, स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट क्लास.